क्या जिंदगी है कसम से। एक दफा इस घर से भाग जाऊं, खूब मेहनत करूंगा, कमाऊंगा, पैसा जोड़ूंगा, घर गाड़ी बंगला सब कुछ लूंगा और 4 बीवियों समेत वापस लौटूंगा। सबकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। अजीब पड़ा रहता हूँ, हर वक्त मुनुसत छाई रहती है मेरी लाइफ में। कुछ भी करने का मन नहीं करता इस घर में तो। एक तो ये मक्खी माँ की आंख, इधर तो अजाब बनी है जिंदगी। जान